दे रही हमारे बहुत सारे खिलौने बच्चों। ये आ रहा है हमारा पहला खिलौना जो कि है सुपर फास्ट ट्रेन। ये देखो ये है हमारी सुपर फास्ट ट्रेन। ये देखो ये गोल गोल भी घूमती है। तो चलो इसको जल्दी से हटा देते हैं। ये गई हमारी ट्रेन। और अब कौन सा खिलौना आएगा? अब भी आएगा ये छोटा सा खिलौना जो कि है हमारी जेसीपी। ये देखो ये है हमारी प्यारी सी जेसीपी। बहुत ही प्यारी और क्यूट सी है हमारी जेसीपी। ये देखो बच्चों ये कितनी प्यारी रेसिपी है। तो चलो इसको भी लेकर चलते हैं। ये जा रही है हमारी जेसीपी। वाओ, हमारे पास तो बहुत सारे खिलौने हैं। तो चलो ये गई हमारी जेसीपी। और ये देखो अभी भी हमारे पास इतने सारे खिलौने हैं। तो चलो अब इस वाले खिलौने को लेते हैं। ये लेकर आ गए हम एक और खिलौना। ये है हमारा डम्पर। ये देखो ये है हमारा डम्पर। चलो इस डंपर को भी कहीं लगा देते हैं साइड में। ये देखो ये ऐसे कैसे चल रहा है पता नहीं। ये तो बहुत ही नाचता हुआ जा रहा है। ये तो डांसिंग डंपर है हमारा। ये तो डांसिंग डंपर है बच्चों। वाओ, हमारे पास तो बहुत ही प्यारे प्यारे से खिलौने हैं। तो चलो इस वाले खिलौने को अब सीधा चला कर देखते हैं। ये देखो ये सीधा सीधा चल पा रहा है। बहुत ही प्यारा सा खिलौना है हमारा। तो चलो इसको भी साइड में खड़ा कर देते हैं क्योंकि हमारे पास अभी भी बहुत सारे खिलौने हैं। तो चलो अब कौन से खिलौने को लाएं? तो चलो इस वाले खिलौने को लेकर आते हैं। ये आया हमारा खिलौना। ये देखो ये है हमारा एक छोटा सा खिलौना। वो है ऑटो रिक्शा हमारा। ये देखो ये है हमारा ऑटो रिक्शा। कितना प्यारा है हमारा ऑटो रिक्शा। तो चलो इसको भी लेकर चलते हैं कहीं सैर कराने। ये देखो बच्चों वाह। तो चलो इसके अंदर बैठ जाते हैं हम। अब चलते हैं इसको लेकर। ये रही हमारा ड्राइवर। चलो जल्दी से ऑटो रिक्शा को चलाओ। ये देखो ये ऑटो रिक्शा जा रहा है हमारा। हमारे पास तो बहुत सारे खिलौने हैं। ये देखो हमारे पास अभी भी बहुत सारे खिलौने बचे पड़े हैं। तो अब कौन से खिलौने को ले हम? तो अब लेते हैं इस वाले डंपर को। ये आ रहा है हमारा डंपर। ये देखो ये आ गया हमारा डंपर। तो चलो इस वाले डंपर को ही ले लेते हैं। ये बहुत छोटा सा डंपर है। इसके अंदर तो काफ़ी कम मिट्टी आएगी। ये देखो बच्चों ये है हमारा छोटा सा डंपर। तो चलो इसको भी लेकर चलते हैं। ये बहुत ही धीमे धीमे जा रहा है। ये देखो बच्चों ये बहुत ही प्यारा सा डंपर है हमारा। और अभी भी हमारे पास बहुत सारे खिलौने बचे पड़े हैं। ये कौन सा खिलौना है हमारे पास? ये है एक हमारा ऑटो रिक्शा। हमारे पास तो दो दो ऑटो रिक्शा हो गए। एक ये रहा एक। चलो इन दोनों को साथ में ही लेकर चलते हैं। ये जा रहे हैं हमारे दोनों ऑटो रिक्शा। ये देखो हमारे पास दो दो ऑटो रिक्शा हैं। दोनों ही बहुत ही प्यारे हैं। और अभी भी हमारे पास बहुत सारे खिलौने बचे पड़े हैं। तो चलो अब दूसरे खिलौनों को लेकर आते हैं। और ये आ रहा है हमारा ट्रैक्टर एक जेसीबी को लेकर। ये देखो ये आ रहा है हमारा ट्रैक्टर इस जेसीबी को लेकर। ये जा रहा है हमारा ट्रैक्टर इस जेसीबी को लेकर क्योंकि इसकी ट्रॉली में हमें जेसीबी रख रखी है पहले से ही। और अभी भी हमारे पास बहुत सारे खिलौने बचे हैं। अब ये हमारा डंपर। ये आ रहा है हमारा डंपर। ये देखो हमारे पास कितना प्यारा सा डंपर है बच्चों। चलो इसको भी जल्दी से लेकर चलते हैं। ये जा रहा है हमारा डंपर। ये देखो ये हमारा क्यूट सा डंपर। और हमारे पास इतने सारे खिलौने हो चुके हैं और अब बचे हैं हमारे पास सिर्फ इतने से ही खिलौने। तो चलो अब इन खिलौनों को भी लेते हैं। अब इस वाले खिलौनों को लेकर आते हैं जो कि है हमारा एक ट्रैक्टर। ये देखो ये आ गया हमारा ट्रैक्टर जो कि है बहुत ही प्यारा सा है। जॉन डियर कंपनी का ट्रैक्टर। तो चलो इसको भी हम लेकर चलते हैं। ये जा रहा है हमारा डम ट्रैक्टर। बहुत ही प्यारा सा ट्रैक्टर है ये हमारा। कितना प्यारा ट्रैक्टर है बच्चों। और अब बचे हैं हमारे पास सिर्फ इतने से ही खिलौने जो कि बहुत ही प्यारे प्यारे खिलौने हैं। ये कौन सा खिलौना है बच्चों हमारे पास? ये है एक जीप गाड़ी। ये देखो ये आ गई हमारी जीप गाड़ी। ये देखो ये है फौजियों की जीप। बहुत ही प्यारी है ये जीप। कितनी प्यारी सी है हमारी ये जीप गाड़ी। तो चलो ये गई हमारी जीप गाड़ी। अब बचे हमारे पास दो खिलौने एक ट्रैक्टर और एक डंपर। ये आ रहा है हमारा डंपर। और इसको अब लेकर चलते हैं जल्दी से। ये जा रहा है हमारा डंपर। ये देखो हमारे पास इतने सारे खिलौने हैं और दो खिलौने हमारे पैकिंग ही पड़े हैं। चलो उनको नहीं छेड़ते हैं। अब लेकर आते हैं इस वाले ट्रैक्टर को। ये आ गया हमारा ट्रैक्टर। ये देखो ये है हमारा बहुत ही प्यारा सा ट्रैक्टर। और इसके पीछे जोड़ रखी है हमने ट्रॉली भी। ये देखो ये है इसकी ट्रॉली। चलो इसको ट्रॉली के साथ ही लेकर चलते हैं। ये जा रहा है हमारा ट्रैक्टर और ट्रॉली। और ये रहे हमारे बाकी के बहुत सारे खिलौने। वाह बच्चों हमारे पास कितने सारे खिलौने हैं। ये देखो
ट्रैक्टर, डंपर, ट्रेन, जेसीबी, ऑटो रिक्शाज।